एग्जाम आ रहे हैं, आज पेंसिल बॉक्स बना लेती हूँ। एक सेकंड रुको बेटा। दादाजी मेरी बेटी का कल एग्जाम है तो मुझे एक पेंसिल बॉक्स बना कर दो, लेकिन आज मैं नहीं बना पाऊंगा। अरे मुझे कुछ नहीं पता, मुझे पेंसिल बॉक्स चाहिए बस। तुम्हें पेंसिल बॉक्स बनाना ही पड़ेगा। आज उस लड़के ने आकर मेरे साथ बिल्कुल भी सही नहीं करा है। दोस्तों मेरे बेटे की बहुत ही ज्यादा तबीयत खराब चल रही है, लेकिन फिर भी वो लड़का आकर पेंसिल बॉक्स बनाने को दे गया। लेकिन दोस्तों मैं सबकी इतनी मदद करता हूँ, फिर भी मेरी वीडियो को कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करता है। देखते हैं आज आप लोगों में से कितने अच्छे लोग हैं जो मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करेंगे। चलो पेंसिल बॉक्स तो बन गया, अब उस लड़के को दे देता हूँ। दादाजी तुमने पेंसिल बॉक्स बना दिया। अरे ये पेंसिल बॉक्स तो बहुत मस्त है, चलो आज मैं भी लाइक करूंगा।